वास्तविक प्रपंच रहित होकर भगवत प्राप्ति करना चाहता है, उसको ये समझना होगा शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि, स्त्री, पुत्र, परिवार, ये सब भगवत स्वरूप है। ये जानने के लिए, ये पहचानने के लिए इसके राग का त्याग करना होगा, इससे अपनापन त्याग कर। बिना राग का, वीत राग हुए बिना अनुरागी हो ही नहीं सकता। वो केवल नाटक होता है, अनुराग नहीं होता। हम जब किसी वस्तु से स्नेह रखते हैं तो हमारी हानि क्या होती है? जैसे हम किसी व्यक्ति से स्नेह रखते हैं और वो पधार गया तो ऐसा लगता है मैं मर गया, मेरा अस्तित्व गया। जैसे हम धन से स्नेह रखते हैं तो धन आया तो मैं बड़ा आदमी हो गया, और धन नष्ट हो गया तो मैं मर गया, मैं तो बर्बाद हो गया, मैं नष्ट हो गया। ये प्रत्येक वस्तु व्यक्ति से स्नेह रखने वाला जन्म मृत्यु के चक्र को प्राप्त होता है। इसीलिए यह सर्वत्रा नभिस्नेहा, बहुत अमृत में वचन है, पर मोही व्यक्ति को यह जहर लगेगा। मोह से जो युक्त है उसे रोज वही बात, शरीर, शरीर के भोग और शरीर के रिश्ते नातेदार, ये तो कुल्हाड़ लेके शुरू हो गए, काटना ही है। हाँ, अगर भगवत प्राप्ति करनी है तो ये झूठा राग काटना ही है। जो किसी भी वस्तु में, व्यक्ति में स्नेह कर लेता है, वो अपना अस्तित्व खत्म कर देता है। समझ लीजिए, जैसे किसी को नशा से स्नेह है, अब वो जी नहीं सकता। किसी को भोगों से स्नेह है, उससे जी नहीं सकता। कैसा भगवत स्वरूप है, उसे किसी की जरूरत नहीं, पर स्नेह ने कैसी दुर्गति कर दी है। बड़ा विचित्र खेल। अतिशय प्रबल देव तो माया, छूटे ही राम करो जब दाया। बहुत प्रबल है।